दोस्तों नमस्कार। आज मैं आपको बताता हूँ, हमारे शरीर में कई बार कफ की बहुत ज़्यादा वृद्धि हो जाती है जिसे बलगम बोलते हैं। उसके लिए बाज़ार से इस प्रकार से एक रीठा ले आइए। उस रीठे को रात्रि के समय ऐसे भिगो करके पानी में डाल दें। इस प्रकार से उसे वॉश करें पहले, फिर उसको पानी में डाल दें, सारी रात भीगने दें। सुबह इसको लें और ले करके आलपिन मारें इसमें, उसमें से दो दो बूंद अपने नाक में डालें, दो लेफ्ट दो राइट। याद रखेंगे जब आप नाक में डाल रहे हैं तो आपके सिर के नीचे तकिया नहीं होना चाहिए। इससे आपकी सारी कफ जमे होने की, माथे पर, नाक में, चेस्ट पर, ये सारी बलगम को निकाल करके फेंक देगा। लेकिन आप याद रखिए कि आप करीबन